नमस्ते, मेरा नाम मयंक है। मैं कक्षा 8 में पढ़ता हूँ। कंपोजिट विद्यालय भदोली का छात्र हूँ। गांव में हम देखते हैं कि बरसात का पानी सड़कों और नालियों में बहकर चला जाता है। अगर हम वही पानी छत से पाइप के जरिए जमीन में भेज दें तो गर्मियों में हमारे कुओं और हैंडपैप सूखेंगे नहीं। इसके लिए किसी बड़े खर्च को ज़रूरत नहीं होती, बस थोड़ी समझ और जागरूकता चाहिए। हमारा उद्देश्य लोगों को समझाना है कि हर बूंद की कीमत है। अगर हर घर बरसात का पानी सहज लें तो हमारा गांव हर मौसम में पानी से भरपूर रहेगा। धन्यवाद।